You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? Keep you in my heart is where you are. I still think of you. I want you. Đây. I'm like. थक गया कि क्या? काकोचंग जा रहे नहीं थका भाई, पूरा एनर्जेटिक होके जा रहा हूँ। बस थक गया दोस्त। थक गया? इतना जल्दी? क्योंकि खाना नहीं खाया ना। लेकिन आज इसने 2 किलो खा गया।
सही लोग अभी आ रहा है, देखो यहाँ देखो, वहाँ देखो, आ रहा है एक करके। जल्दी आओ बे, तुम लोग रोक रोक कर थक गया, आ जाओ। हम लोग पहुँचने वाला है, देखो भाई साहब वाटरफॉल। यहाँ पे लैंडस्लाइड हुआ है, देखो गया हूँ मैं जाते जाते। देखो मेरा साथी लोग ये है, बारिश भी आ रहा है, सारे लोग आए हैं तो वाटरफॉल देखने के लिए। हम लोग चलते हैं, चलते चलते थक गया, लेकिन अभी तक नहीं पहुंचा। देखो कैसे करते हैं, थक गया ना, थक गया दोस्त, पहुंचने वाला है, लेकिन पहुंचने वाला है, बढ़िया। ओ माय गॉड, दिखा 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 दिखाने वाला है, रुको सबर करो। दोस्तों क्या करे तुम, ब्लॉग बना रहे हो भाई साहब, ब्लॉग बनाते हुए मेरा दोस्त एक पहुंचने वाला है। दिखाता हूँ तुमको, 1 2। देखो यहाँ बहुत टूरिस्ट लोग है, देखो भाई साहब। प्लीज प्लीज लो, 1 2 3 4 5। देखो व्यू है। 1 2 3 4। देखो रंजन भी दिखा दे। टाटा बाय बाय करते हुए जा रहा हूँ, देखो आप देखो ऊपर से देख लो, मजे ही मजे। देखो लड़का लोग को लोग फोटो के साथ दे, देखो बंदे में चले ने। आएंगे, आ जाओ मौरा हक। बसो कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया। अभिलेख बता यार, यो मैन, ये यहाँ देखो यार, बताओ। बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत अच्छा जगह है, बहुत अच्छा जगह है। वो फिर आएंगे इस तरफ घूमने के लिए आओ। हाँ ओए फरहान, प्लीज 1 कॉपी। बसो बताओ। बढ़िया लगा। और अभी कौन में पिलाएगा? अब भाई बहुत बढ़िया। हाँ क्या करो, हरियाली है चारों तरफ। देखो ये देखो ग्रीन। काजीरंगा नेशनल पार्क नज़र आ रहा है, ये देखिए क्या है, यहाँ कुछ लिखा है, ऐसा व्यू है। चलो चलते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क। क्या लिखा है पता नहीं मुझे। फुल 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 फ्लावर।
ये कौन सा फ्लावर है, ये कौन सा फ्लावर है आप लोग का भाषा में बता दो, कमेंट करके बता दो। ये देखो बहुत ही बढ़िया बढ़िया है। बहुत सारे ये देखो, ये देखो, ये देखिए, ये देखिए। देखो मस्त है पुल। देखो देखो ये ओवरऑल व्यू बहुत सारे है। देखो बहुत सारा बहुत सारा पुल है। और ये दिख पीछे का क्या दिखा रहा है आपको, Open park boating, cultural dance, playground, cactus garden. ले सकते हैं। ये बिकने वाला है जो कोरम है। देखो कैसा कैसा है। हाँ ये है ट्री हाउस, ट्री हाउस। बैकग्राउंड बहुत नॉइस हो रहा है। देखो ये ट्री हाउस, दोनों ट्री हाउस में आ गए। देखो ट्री हाउस, देखो नीचे देखो जल्दी ट्री हाउस। ये देखो नीचे में क्या कर रहा है बच्चे जैसा झूल रहा है, झूला झूल रहा है बच्चा है। देखो ट्री हाउस कहते हैं। हम बहुत ऊपर में। ओ बसु क्या कर रहा है, ऊपर देख क्या कर रहा है। गैस निकल रहा है। कैक्टस पार्क, चलो दिखाते हैं टाइप ऑफ कैक्टस। देखो ये देखो कैक्टस, बराबर कैक्टस, ये टाइप ऑफ कैक्टस देखो पूरा है। देखो लोग देखते जा, देखो ये कैक्टस कांटे देखो उनका, देखो बड़ा बड़ा। जब ये सूखेगा ना बहुत ही पेन होगा रे। ये भी एक प्रकार का कैक्टस है। ये कौन सा है? ये देखो कैक्टस मजे मजे। ये देखो ये दूसरा प्रकार का कैक्टस है, पता नहीं कौन सा कैक्टस है। देखो बहुत बड़ा बड़ा कैक्टस। यह भी एक कैक्टस है पूरा। देखो वाओ, देखो वाओ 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 कैक्टस। এইটো খালে কি হ'ব, এইটো খালে কি হ'ব? এইটো খালে তোমাৰ মানে ভাল হ'ব, ভিটামিন সি পাবা। আৰু তুমি এক্সপেৰিয়েন্স কৰি খাব পাৰিবা। কাজি নেমুটো নপকে দিছো। কাজি নেমু या एक गुटी पानी मुझे, लेकिन ये बम्बू कटा नहीं क्या क्या पता नहीं मुझे तो। लेकिन खुकरी नेपाल का, लेकिन लकड़ी का बना हुआ है। देखो कपड़ा बना रहा है। सेम एक सेम है बस पोटे এইবিলাক কি মাইকী মানুহে কোনে নে আৰু সব ये যিমান আছে সব ছোৱালী। এইটো দৰা ভাগ ন। ये लेकिन नेपाली का है सब ये ना। इट साउथ इंडियन का है, साउथ इंडिया बोथ साइड। ये साउथ इंडियन का है। এইটো बोथ साइड ধাৰ থাকে ন। ये क्या है पता नहीं। ডাঙৰটো মহ বলি দিয়া, এইটো মহ বলি দিয়ে। देखो पता नहीं चलिए हम लोग का
देखो और टाइप ऑफ क्या है मटका ये क्या ये ये बहुत पहला का पैसा देखो ये देखो बहुत पैसा है फोटो खींचो इसका आईफोन वाला खींचो कितना कितना का पैसा है वो नहीं देखो ये किस देश का पैसा है लेकिन कितना पुराना पैसा है सब ये देखो 1000 नोट भाई कॉमिक बुक सब नीचे है वो वाला ये ला सब पुराना पैसा है जूम करो ये सब ये दोनों ये बीच में छेद है जो बीच में छेद है वो सबसे पहला इंडिया का पैसा है बहुत सारा है आप वीडियो में बहुत कम लगे लेकिन यहाँ बहुत सारा है किस देश का है ये बहुत है अमेरिकन का भी है ये नेपाल का भी है बहुत सारा है गमछा बनाते हैं गमछा बनाता है देन पहुंच गए हैं देखो हल्को गीना ये बहुत टाइप का बम्बू है दिखाता हूँ अभी तुमको मजा आए ये काजीरंगा नेशनल बम्बू पार्क बोलता है इसको देखो भिन्न प्रकार का है फिर से ऐसा लग रहा है जैसे कि जुरासिक पार्क में आ गए हैं वो दिन ही अच्छे थे ठंडक था हाँ बैठ कर कुछ फोटो खींचेंगे हाँ बहुत ज़्यादा खूबसूरत है देखो हम आपको पूरा वीडियो में दिखाने पाएगा ऐसे ही सिनेमैटिक में देख लेना को बहुत सारा है देखो बहुत सारा है बहुत प्रकार का है ये फिर फूल आपको यही सब दिखाना तो आया था ब्लॉग में और कैसा दिखता है देखो देखो रात को यहाँ पर पानी उगता है और मज़े मज़े ये है फ्लावर गार्डन काजीरंगा का बहुत सारे फूल है देखो देखो इस फूल को क्या नाम देता था भूल गया देखो पूरे उधर जाएगा तो आपको बोटिंग करने भी मिलेगा देखो इस सबसे ले जाएंगे तो बोटिंग मिलेगा बहुत सारा है ऊपर बागीचा एक दिखाता हूँ नज़ारा चलिए ये देखो एक लेक है एक बोट है जो डूबा हुआ है लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ा सांप आता है एनाकोंडा लाइक देखो हम लोग दोस्त ओए देखो फरहान हम लोग अभी बोटिंग करा है कहते हैं देखो हम लोग देखो वो बसो अभिलेख तुम ऐसा हाथ क्यों पकड़ के अभिलेख हाथ ऐसा क्यों पकड़ के अभिलेख कैसा लगा अभिलेख कोआ कैसा लगा बहुत फाटिया से किंतु हां बादे लक्ष्मण ला दिए यार कैसा लग रहा है बताओ क्या मरते मरते बच गए नहीं मजा है कि नहीं देखो संभाल के थैंक यू दादा थैंक यू दादा फिर कभी मिलेंगे बाय बाय मेनली मुझे बहुत अच्छा लगा बोटिंग यार अच्छा क्योंकि अंदर से फट रहा था लेकिन बाहर से ऐसा दिखा रहा था कि सब कुछ नॉर्मल है लेकिन बहुत सारा है आप लोग यहाँ देख सकते हैं ये म्यूजियम का व्यू बहुत सारा है
आपको यहाँ पे देखने में बहुत होगा, लेकिन को क्या है बहुत सारा है। आप देखते जाओ, ये है जोशिंबे, ये है घर, बहुत सारा है। तो ये है बहुत सारा है ना। ये जाती है आसाम इसका। यहाँ पे कपड़ा बना रहे हैं, यहाँ भी बना रहे हैं, ये सब बना कर रेडी हो गया। बहुत सारा है। खेलमा, ये मणिपुरी, देखो दिमासा का ट्रेडिशनल ड्रेस है सब, ठीक है। और यहाँ बोडो, ये करबी का है, और ये है मिसिंग का, मिसिंग का, ये पता नहीं क्या है, असम का। ये क्या है, सिंगपो क्या है, ये सिंगपो पीपल क्या है, ये पता नहीं, आज पहले बार सुन रहा हूँ। ये है मिजो का, मिजो, और ये है नागा, ये है देखो, ये देखो बहुत सारा है। यह है बहुत है, कपड़ा भी है, देखो इंडिया में पाँच सब बहुत सारा है। आप लोग ये देखो, ये है हाफलोंग का, ये भी है, ये भी एनसीएल का है। देखो बहुत सारा है, देखो आप देख देख के थक देगा। देखो ये है, आप लोग का भाषा में क्या बोलते हैं इसको, हम लोग कपड़ा बनाने वाला को पैदा पे बोलते हैं। आप लोग बताओ कमेंट में। देखो बहुत ये फिर दूसरा लोकेशन जा रहा है हम लोग।